पेड़ पौधों के संदर्भ में राज्य में महाराष्ट्र नागरिक क्षेत्र पेड़ संरक्षण जतन अधिनियम उन्नीस अंतर्गत अधिनियम अस्तित्व में है इस अधिनियम में और भी सुधारणा करते हुए वृक्ष संरक्षण जतन सुधारणा अधिनियम 2021 के तहत नई नियमावली समाविष्ट की गई है जिसके मुताबिक 29 अप्रैल को नगर परिषद अचलपुर में प्रशासक संदीप कुमार अपार मुख्याधिकारी तथा प्राधिकरण समिति अध्यक्ष राजेंद्र फातले अभियंता रमेश तायडे वृक्ष प्राधिकरण समिति सदस्य योगेश खानजोड़े, डॉक्टर देवेंद्र अग्रवाल निशांत मिश्रा की उपस्थिति में समीक्षा बैठक ली गई जिसमें वृक्षारोपण सहित कोई भी पेड़ काटने पर विभिन्न कायदेशीर कार्रवाई के साथ एक लाख दंड के प्रावधान को सख्ती से अमल में लाने की बात पर शिक्का मोर्तब किया गया गौरतलब है कि विगत काफी समय से जोड़वा शहर सहित तहसील क्षेत्र में हरे भरे वृक्षों को काटे जाने का प्रमाण बढ़ गया था अचलपुर नगर पालिका में हुई सभा के मुख्य विषय में नागरिक क्षेत्र वृक्ष संरक्षण जतन का पठन किया गया जिसमें हेरिटेज वृक्ष जतन रंग रंगोटी अमृत योजना अंतर्गत तैयार बाग बगीचे देखभाल दुरुस्ती करना नए हरित पट्टे तैयार करना अतिक्रमण की गई जगह पर तात्काल वृक्षारोपण करना 2022 की बारिश में लगाए जाने वाले पेड़ों के लिए जगह निश्चित करना चिखलरा स्टॉप से अंबिका लॉन तक हेरिटेज वृक्षों की रंगरंगोटी करना मानसून पूर्व धोखादायक वृक्षों को देखना कल्याण मंडपम के बाजू में स्थित शासकीय हरित पट्टे में बाबू गार्डन तैयार करना बिच्छन नदी के बाजू स्थित पट्टा में आई एम को इजाजत देने सहित लेआउट धारकों को वृक्षारोपण करने संबंधी फैसले लिए गए वहीं वृक्ष काटने की इजाज़त मांगने वाले व्यक्ति को वृक्ष जितने साल का होगा उतने वृक्ष लगाकर वृक्ष मूल्यांकन अनुसार अनामत रकम भरना पड़ेगा अगर बिना इजाजत वृक्ष कटाई की गई तो उन पर वृक्ष एक लाख के दंड सहित फौजदारी अपराध दाखिल होगा नए जी आर के मुताबिक प्रशासक संदीप कुमार अपार द्वारा यह कडक फैसले लिए गए बैठक में कुल से ज़्यादा विषय पर वृक्षारोपण वृक्ष संवर्धन हेरिटेज ट्री के संदर्भ में प्रशासक संदीप कुमार अपार मुख्याधिकारी राजेंद्र फाटले अभियंता रमेश तायडे पर्यावरण प्रेमी योगेश खानझोडे डॉक्टर देवेंद्र अग्रवाल निशांत मिश्रा आदियों की उपस्थिति में गहन चर्चा की गई जय कुमार घिया के साथ पंकज साबू, विदर्भ न्यूज़ परतवाड़ा